गाइस, सो वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो आज आपको मुझे एक स्पेशल चीज़ दिखानी है। आज हुए हैं मेरे बिल्ली के बच्चे। तो चलिए आप सभी को मैं दिखाती हूँ अपने बिल्ली के बच्चे। तो चलेंगे आप मेरे साथ, आ जाइए, मैं आपको दिखाती हूँ अपने बिल्ली के बच्चे। चुपचाप से गाइस इधर आएंगे, चुपचाप से। ये देखिए बिल्ली के बच्चे। सो गाइस कैसे लगे आपको मेरी बिल्ली के बच्चे? तो चलिए आपको दिखाते रहेंगे अपनी बिल्ली के बच्चे कि वो कैसे बड़े हो रहे हैं और क्या हो रहा है। तो तब तक के लिए बाय।